हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। साथियों, आपका घरेलू देसी उपचार चैनल में स्वागत है। साथियों, आज मैं आपको कटेरी के बारे में बताने जा रहा हूँ। साथियों, कटेरी से क्या क्या फ़ायदा होते हैं। साथियों, सबसे बड़ा फ़ायदा साथियों इसका जुखाम। इन दिनों मौसम बदलने के कारण हमारे जुखाम की समस्या ज़्यादा होती है। नज़ला, जुखाम व बुखार से पीड़ित रोगियों को पित्त पापड़ा, गिलो और छोटी कटेरी को बराबर मात्रा में लेकर आधा किलो पानी में उबालकर काढ़ा बनाना चाहिए। जब काढ़ा पकते पकते एक चौथाई रह जाए तो इसे छानकर पीना चाहिए। इससे सर्दी, जुखाम व मौसम परिवर्तन से होने वाले रोग ठीक हो जाते हैं। कटेरी का काढ़ा बनाकर और इसमें मिश्री मिलाकर पीने से पुराना जुखाम सही हो जाता है। उल्टी, साथियों कई बार हमारे वोमिटिंग लग जाती हैं, उल्टी लग जाती हैं। कटेरी की जड़ का 10 से 20 मिलीलीटर रस 2 चम्मच शहद के साथ मिलाकर देने से उल्टी बंद हो जाती हैं। मंदाकिनी, कटेरी गिलो बराबर मात्रा में लें और इसके 1.5 किलो रस में 1 किलो घी डालकर पकाएं। जब यह पकते पकते केवल घी बच जाए तब इसे उतार कर छान लें। इस घी को 10 ग्राम की मात्रा में सेवन करने से मंदाकिनी और बात की खांसी मिट जाएगी। पेट के रोग, कटेरी के फल के बीजों को छाछ व नमक के साथ उबालकर सूखा लें और फिर इसे रात भर छाछ में डुबोकर दिन में सुखा लें। इस तरह क्रिया को 4 से 5 दिन तक करें और फिर बीज को घी में तलकर खाएं। इससे पेट के सभी रोग दूर हो जाएंगे। गर्भपात की आशंका, छोटी कटेरी या बड़ी कटेरी की 10 से 20 ग्राम जड़ों और 5 से 10 ग्राम छोटी पीपल और भैंस के दूध के साथ पीसकर कुछ दिनों तक प्रतिदिन स्त्री को पिलाने से गर्भपात नहीं होता। सिर दर्द, साथियों हमारे ज़्यादा वर्क करने से या ज़्यादा कार्य करने से हमारे सिर में दर्द हो जाता है। कई बार वैसे भी हमको सोच लेते हैं किन्हीं बातों को, तो उनके कारण हमारे सिर में दर्द हो जाता है। तो आपको कटेरी, गोखरू और लाल धान के चावल को मिलाकर काढ़ा बना लें। यह काढ़ा थोड़ी थोड़ी मात्रा में 3 से 4 दिन आप सेवन करें, सिर का दर्द ठीक हो जाएगा। और इसका प्रयोग बुखार में उत्पन्न पसलियों का दर्द आदि को दूर करने में भी किया जाता। आंखों का दर्द, कटेरी के 20 से 30 ग्राम पत्ते को पीसकर लेप बना लें और इस लेप को आंखों पर रखें। इससे आंखों को ठंडक मिलती है और आंखों का दर्द बिल्कुल शांत हो जाता है। साथियों, दांतों का दर्द, दांतों में साथियों हमारे कई बार बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है। अगर दाढ़ में तेज दर्द हो रहा हो तो कटेरी के बीजों को जलाकर उसका धुआं लें। इससे दर्द में तुरंत आराम मिलता है। कटेरी की जड़, पत्ते व फल को मिलाकर काढ़ा बनाकर कुल्ला करने से दांतों का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है। साथियों, आजकल हम लोग देख रहे हैं कि हमारे बाल बहुत जल्दी उड़ रहे हैं, तो हमारे शरीर में कुछ ना कुछ कमी होने के कारण यह प्रतिक्रिया होती है। गंजापन के रोगों में कटेरी के पत्तों का 20 से 30 मिलीलीटर रस में थोड़ा शहद मिलाकर सिर की मालिश करने से कुछ दिनों में कीटाणु खत्म हो जाएंगे, त्वचा मुलायम हो जाएगी और जो बाल हैं साथियों, जो आपके जहाँ से गंजापन है उस स्थान पर आपके बाल आ जाएंगे। तो साथियों, आप कटेरी का प्रयोग करें। कटेरी हमारे जीवन में बहुत ही उपयोगी है। साथियों, यह आपको जंगल में मिल जाएगी और इसकी जो पत्तियां होती हैं कांटेदार होती हैं और इसमें जो पुष्प आता है वह बिल्कुल ही अलग रंग का आता है। आप इसको प्रयोग में लें और इसके प्रयोग को जानें। साथियों, आपको यदि मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।